Yes, good morning students. Today I am going to revise MCQ questions. You have to listen the questions carefully and try to find out the answers. First of all, the style of the paper, यही आपको पता ही MCQ form में आना है. Case study. You are having 3 chapters for the board and 4 chapters for school papers. Because in school exams, industrialization lesson will also come. But in board exam, industrialization will not come. So case study, assertion, reason, ये सब questions आपको मिलेंगे. First, today I'm going to revise only the MCQ pattern. First is, on the screen you can see, identify the French artist. आपको नाम से ही पता चल गया होगा French artist. So who prepared series of 4 prints visualizing his dream of a world from the following. So you know, आपको अगर मैं options ना भी बोलूँ तो you know the artist. Frederick Soriot. देखो आपको इतना पता है because you have prepared this chapter in subjective form also in PT 1. तो MCQ करने में मुझे नहीं लगता आपको कोई problem आएगी. Next, what was the theme of printing of Frederick Soriot? थीम बताना है उसकी प्रिंटिंग का. मैं आपको ऑप्शंस बताती हूँ. डेमोक्रेसी, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, नन ऑफ दीज. आपको मैंने बताया था प्रिपेयर्ड सीरीज ऑफ 4 प्रिंट मेड अप ऑफ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक. तो अपने आप बताओ इसमें कौन सी वर्ड आ गया, डेमोक्रेसी. अगर आप इस वे से इस आंसर को सोचोगे, फ्रेडरिक सोरियो प्रिपेयर्ड सीरीज ऑफ 4 प्रिंट्स in which he showed the world made up of democratic republic. So yahan pe democracy word aa raha hai, so you have to write democracy. Which of the following is not true with reference to Napoleon? Now listen carefully, inme se kaun si option Napoleon ke liye true nahi hai. He introduced Napoleonic code, it's true. He promoted democracy in France. Next, he made the administrative system more rational and efficient. Usne efficient hi banaya tha introduce karke code. His code was exported to all regions under French control. Uske code bhi sabne mane the. To Napoleon batao democratic, aap khud hi kehte ho reintroduce monarchy. To aapko ek minute mein pehchanna chahiye tha ki he promoted democracy in France. Hum khud hi to kehte hain ki Napoleon aaya, he reintroduced monarchy, he reintroduced slave trade. तो वो कहाँ से डेमोक्रेसी लेके आया, वो तो लेके ही नहीं आया डेमोक्रेसी. तो डेमोक्रेसी वाली ऑप्शन जो है वो करेक्ट नहीं है. नेक्स्ट, डैश कोड प्रोवाइडेड इक्वालिटी बिफोर लॉ इन फ्रांस. नाउ लिसन केयरफुली, लिबरल कोड, नेपोलियनिक कोड, जोल्वरिन, कंजर्वेटिव. विच कोड ब्रोट इक्वालिटी? नेपोलियनिक कोड. यस करेक्ट, बिकॉज हम कहते हैं खुद कि वो इक्वालिटी लेके आया. इक्वालिटी बिफोर लॉ वाज एस्टैब्लिश. हम खुद ही तो कहते हैं नेपोलियनिक कोड में, हम कहते नहीं उसके कोड्स में. नेक्स्ट, फर्स्ट क्लियर एक्सप्रेशन ऑफ नेशनलिज्म इन यूरोप केम विद डैश इन 1789. फर्स्ट इज फ्रेंच रेवोल्यूशन, कॉन्स्टेंटिनोपल ट्रीटी, वियना ट्रीटी, फ्रेंच प्रशियन वार. बताओ. First clear expression of nationalism in Europe came with. बताओ, खुद ही आप पढ़ते हो, French revolutionaries created sense of collective identity among us its people. तो क्या आएगा? French revolution. French. आप क्यों नहीं इन बातों को दिमाग में लाते जो आपने questions, subjective questions में lines पढ़ी हुई हैं, वही तो questions बन रहे हैं. Next is, after Russian occupation of Poland, the Dash language, अब ये आपको एक मिनट में आनी चाहिए, was forced out of school and Russian language was imposed everywhere. बताओ, पोलैंड के लोगों को कौन सी लैंग्वेज बोलने से मना किया जाता था? पोलिश. तो रशियन लैंग्वेज के लिए उन्हें कहा जाता था कि स्पीक रशियन. ठीक है ना? तो इसमें मैं अब लैंग्वेजेस नहीं भी बोली, आपको आंसर आ रहा है पोलिश, जर्मन, फ्रेंच और इंग्लिश. पोलिश लैंग्वेज. क्वेश्चन को अगर ध्यान से सुना तो आपको प्रॉब्लम ही नहीं आनी. विच ऑफ द फॉलोइंग वर वाज द इंपैक्ट ऑफ पीजेंट अपराइजिंग ऑफ 1848 ऑन फ्रांस? फर्स्ट इज
National Assembly proclaimed a republic. Assembly granted suffrage to all adult males above 21. Only one. First option is correct. Next, only second option is correct. Both 1 and 2 are correct. None of these. Listen again, ऐसे वाले क्वेश्चन आप देख लो, दो ऑप्शंस देके उन्होंने पूछा है, ओनली फर्स्ट इज करेक्ट, ओनली सेकंड इज करेक्ट, बोथ आर करेक्ट, नन ऑफ दीज. मैं फिर बोल देती हूँ एक बार ऑप्शंस. आफ्टर रशियन ऑक्यूपेशन, ओ सॉरी, विच ऑफ द फॉलोइंग वाज द इंपैक्ट ऑफ पीजेंट अपराइजिंग ऑफ 1848 ऑन फ्रांस. First is National Assembly proclaimed as Republic. Second, Assembly granted suffrage to adult males about 21. एक मिनट, हम पढ़ते नहीं हैं लुईस फिलिप फ्लेड टू अदर कंट्री. नेशनल असेंबली वॉज सेट अप इन फ्रांस एंड डिक्लेयर्ड फ्रांस अ रिपब्लिक. ऑल मेल्स हु आर एट द एज ऑफ 21 और अबव हैड गिवन राइट टू वोट. तो मैं दोनों ही चीजों तो बोल रही हूँ इसमें. Declared France Republic and right to vote to male who were at the age of 21. तो मैं दोनों तो बोल रही हूँ. वो कह रहे हैं peasant uprising का impact बताओ. तो impact क्या था? यही तो, दोनों ही तो impact थे वो. तो both 1 and 2 ये ऐसे वाले questions हैं. Next, name the event that mobilized nationalist feeling among the educated elite across Europe in 1830 and 48. In 1830 and 48. अब ये आपने बताना है. Yes, फिर बोलती हूँ मैं. Name the event that mobilized national feeling among the educated elite across Europe in 1830-1848. First is French Revolution. B, Greek War of Independence. C, Unification of Italy. Third, Unification of Germany. नेशनलिस्ट फीलिंग इनमें से किससे स्प्रेड हुई अमंग द एजुकेटेड पीपल, एजुकेटेड एलीट अक्रॉस यूरोप इन 1830-1848. अब एक मिनट, अपने आप सोचो ना, तो जर्मनी की यूनिफिकेशन इस पीरियड में हुई है, ना इटली की हुई है, तो आपको क्यों नहीं समझ आ रहा, और ना ही फ्रांस का रेवोल्यूशन इस पीरियड में हुआ है. तो व्हाट इज लेफ्ट? ग्रीक वारो. कितना इजी ऐसा क्वेश्चन ढूंढना. ना तो जर्मनी की यूनिफिकेशन हुई, वो हुई जाके 1871, इटली की यूनिफिकेशन 1861 एंड फ्रेंच रेवोल्यूशन 1780. तो मैं आपको कौन सा पीरियड पूछ रही हूँ, 1830-1848. तो इसमें क्या आएगा? ग्रीक वार, ग्रीक बताओ कौन से पीरियड में ग्रीस बिकेम एन इंडिपेंडेंट नेशन, 1832. तो वो मैच हो रहा है इसके साथ. तो ग्रीक वार ऑफ इंडिपेंडेंस, दिस इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस आफ्टर फ्रेंच रेवोल्यूशन लेड टू द ट्रांसफर ऑफ सोवरेनिटी from the monarchy to a, now listen carefully, council of people, body of French citizens, democracy, federal government. Political and constitutional changes after French Revolution led to the transfer of power from monarchy to, batao monarchy ke haath se power kiske haath mein chali gayi in France. Council of people wahan pe to thi nahi, democracy bhi nahi aayi. नेक्स्ट, फेडरल गवर्नमेंट तो आई नहीं फ्रांस में, उन्होंने कौन सा पावर शेयर की थी स्टेट के साथ? बॉडी ऑफ फ्रेंच सिटीजंस, बॉडी ऑफ फ्रेंच सिटीजंस, फ्रेंच रेवोल्यूशनरीज में ये है. ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशनरीज क्रिएटेड सेंस ऑफ कलेक्टिव आइडेंटिटी अमंग अस इज पीपल. बॉडी ऑफ फ्रेंच, खुद सोचो काउंसिल थी वहां पे, वहां पे डेमोक्रेसी थी, फेडरल गवर्नमेंट थी. व्हाट इज लेफ्ट? बॉडी ऑफ French citizens. Next is, next question bolti main. Dash believed that established traditional institutions of state and society like the monarchy, the church, property and family should be preserved. Batao ye kiske views the? Believe the established, who believed in the established institutions, wanted to give respect to the powers of the church, liberals थे, conservatives थे. तो ये आपको
इसको लाइन को सुनने से ही विदाउट मैं ऑप्शन ना भी दूं आपको आना चाहिए। कौन एस्टैब्लिश्ड इंस्टीट्यूशंस एंड पावर्स ऑफ चर्च में बिलीव करते थे? कंजर्वेटिव, लिबरल्स तो होंगे नहीं वो। नेक्स्ट, इट वॉज एन आर्टिस्टिक, ये भी आपको क्वेश्चन से याद आना चाहिए, आर्टिस्टिक लिटरेरी एंड इंटेलेक्चुअल मूवमेंट, बताओ। लिबरलिज्म फिर रोमांटिसिज्म, इट वॉज लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक मूवमेंट। अभी मैंने 2 दिन पहले रोमांटिसिज्म करवाया और उसमें मैंने बताया था रोमांटिसिज्म के बारे में, मैंने बताया था इट वॉज लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक मूवमेंट ऑफ दैट टाइम, तो उसी लाइन को मैं इसलिए से बोल रही हूँ। तो इट वॉज लिबरलिज्म, रोमांटिसिज्म, इंपीरियलिज्म के कंजर्वेटिव्स, कंजर्वेटिज्म, इट वॉज क्या था ये, इट इज, इसका आंसर क्या है, रोमांटिसिज्म। नेक्स्ट, ये भी बिना सोचे आना चाहिए आपको, बिना ऑप्शन दिए आंसर आना चाहिए। 18 मई 1848 किंग ऑफ प्रशिया, किंग डैश, मैं नाम नहीं बोल रही, ऑफ प्रशिया रिफ्यूज टू बी द हेड ऑफ मोनार्की, बताओ किसने मना किया था कि वो नहीं बनेगा हेड ऑफ मोनार्की, हु रिफ्यूज टू बिकम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क ऑफ जर्मनी, कौन सा किंग था विद हुज रिफ्यूजल द फर्स्ट फेज ऑफ यूनिफिकेशन केम टू एन एंड, जल्दी बताओ। अरे आप, मैं आपको ऑप्शन देती हूँ, देखो फिर आते हैं, लिसन केयरफुली, फ्राइडरिच विलहेलम फोर्थ, विलियम वन, काउंट कैवूर, विक्टर इमैनुअल टू, वेरी गुड, फ्राइडरिच विलहेलम फोर्थ, हम कहते नहीं विलहेलम फोर्थ रिफ्यूज टू बिकम द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क ऑफ जर्मनी बिकॉज ही वॉज अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अरिस्टोक्रेट्स, उसने मना किया था ना, तो उसी का ही तो मैं पूछ रही हूँ आपसे। नेक्स्ट, डैश वर द इनहैबिटेंट्स ऑफ बल्कन, वेल्च थे, आयरिश थे, स्लैब्स थे, स्कॉट्स थे, वेरी गुड, स्लैब्स, हू वर द इनहैबिटेंट्स ऑफ बल्कन, स्लैब्स, इनहैबिटेंट्स ऑफ बल्कन, शांत रहो इधर, इनहैबिटेंट्स ऑफ बल्कन कौन थे, स्लैब्स, नॉट आयरिश, नॉट स्कॉटिश, स्लैब्स। नेक्स्ट इज, On 18th May 1848, Frankfurt Parliament convened in the Church of St. Paul drafted dash for a dash nation to be headed by monarchy subject to a parliament. अब मैं ऑप्शन बोलूंगी, देखना, दो blanks आपको फिल करने हैं, ट्रीटी एंड सेकेंड में ग्रीक, कॉन्स्टिट्यूशन जर्मन, कॉन्स्टिट्यूशन ग्रीक, ट्रीटी ग्रीक जर्मन, फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट, अपने आप बताओ कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम करने बैठे थे किसके लिए, वेरी गुड, कॉन्स्टिट्यूशन जर्मनी, कॉन्स्टिट्यूशन जर्मनी। नाउ इज इट क्लियर, टू ऑप्शंस हैं, टू ब्लैंक्स हैं, तो टू ब्लैंक्स के लिए आपने सोचना है कि क्या करेक्ट है यहाँ पे। फर्स्ट इज कॉन्स्टिट्यूशन बिकॉज दे वॉन्टेड टू मेक विलहेलम फोर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क, व्हाट वॉज द मेन एम ऑफ द फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट, टू मेक विलहेलम फोर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क, तो वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन ही तो ड्राफ्ट करने वो बैठे थे जर्मनी का, कॉन्स्टिट्यूशन एंड जर्मनी आना यहाँ पे। चलो, नेक्स्ट इज डैश वाज पॉसिबली इनकॉर्पोरेटेड विदाउट गिविंग ऑप्शन, यू हैव टू गिव आंसर, इनकॉर्पोरेटेड इनटू यूनाइटेड किंगडम इन 1801, बताओ 1801 एक्ट ऑफ यूनियन से कौन किसको फोर्स किया गया था टू बिकम कोऑर्डिनेट पार्टनर ऑफ यूके, आयरलैंड और स्कॉटलैंड, 1801 बोला मैंने, 1801 गलत, एक चीज ऐसे लर्न नहीं कराई थी, 1707 एस से है तो स्कॉटलैंड आना है, मैंने ऐसे लर्न नहीं करवाया था, 1707 बोलने में तो एस आ रहा है ना, तो यहाँ पे क्या आना है, स्कॉटलैंड, अभी तो मैंने आयरलैंड बोला है, तो आयरलैंड के लिए आप क्या बताओगे, 1801, तो आपको आयरलैंड बोलना है यहाँ पे, ये इस वे से लर्न कर लो ताकि आपका गलत ना हो, इज इट क्लियर, आयरलैंड 1801 एंड स्कॉटलैंड 1707, कोई भी आ सकता है, अभी तो मैं आयरलैंड पूछा है आपको, स्कॉटलैंड भी तो पूछ सकते हैं, 1707 किसको फोर्सिबली फोर्स किया गया टू बिकम द पार्टनर ऑफ यूके, 1707 स्कॉटलैंड, 1801 आयरलैंड, तो इस वे से लर्न करो ना इसे। नेक्स्ट इज डैश एंड डैश वर द सिंबल्स ऑफ न्यू ब्रिटेन, नाउ लिसन केयरफुली, जब यूके की यूनिफिकेशन हुई तो सिंबल्स जो उसके थे, अब मैं बोलती हूँ लिसन केयरफुली,
tricolor and red cap. Red cap and sword, Union Jack and national anthem. Sword and Union Jack. Union Jack and national anthem. Union Jack क्या है उनका? Flag. Union Jack उनका क्या है? Flag. National flag and उनका national anthem क्या है? God save our noble king. Which of the following is not true with the respect to European conservation regime of 1815? They believed that modernization could in fact strengthen traditional institutions like monarchy. They were supporters of freedom of press. अब एक मिनट, मैंने conservatives बोले हैं, अपने आप सोचो कहीं पे भी वो freedom of press देते थे? Conservatives, were they in the favor of the freedom of the press? Conservatives बोल रही हूँ मैं, not liberals. तो मैंने दो ही options बोले हैं. Now listen carefully. Next, only one, only two, none of these, both one and two. अभी मैंने hint भी दे दिया, देखो answer का. मैंने पूछा है not true with respect to European conservation regime of 1815. Now listen carefully. They believed that modernization could in fact strengthen traditional institutions like monarchy. They were supporters of the freedom of press. वो कह रहे only one, one, only. Which of the following is false with the respect to Frankfurt Parliament of 1848? अब आपने बताना है कौन सी चीज फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट से मैच नहीं हो रही, मींस वो फॉल्स है. फॉल्स वाली ऑप्शन को बताना आपने. द इलेक्टेड मेंबर्स ड्राफ्टेड अ कॉन्स्टिट्यूशन अंडर विच जर्मन नेशन टू बी हेडेड बाय मोनार्की सब्जेक्ट टू अ पार्लियामेंट. सेकंड, फ्राइडरिच विलहेलम फोर एक्सेप्टेड द प्रपोजल. की थी उसने प्रपोजल को एक्सेप्ट किया था. नेक्स्ट, ओनली वन, only two, both one and two, none of these, only two. ठीक है ना, क्योंकि उसने मानी नहीं थी वो प्रपोजल, उसी की तो प्रपोजल से फेल हुई थी फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट, क्योंकि he denied. Which of the following is true with respect to the French Revolution? अब true बताना है, इसमें से मैं options बोलूंगी, means बाकी गलत होंगे, true होएगा. Polling is true with respect to the French Revolution and the idea of the nation. Now listen carefully. The political and constitutional changes that came in the wake of the French Revolution led to the transfer of sovereignty from the monarchy to body of French citizens. ये मैंने वैसे अभी करवाया. Next, revolution proclaimed that it was the people who would henceforth constitute the nation and the shape and shape its destiny. Only one, only two, none of these, both one and two. बताओ, मैं फिर बोल देती हूँ. Question is, true बताना है फ्रांस के रेवोल्यूशन को लेके. Political and constitutional changes that came in wake of French Revolution led to the transfer of sovereignty from the monarchy to body of French citizens. अभी तो हमने किया इसको true पीछे. Next भी सुन लो. Revolution proclaimed that it was the people who would henceforth constitute the nation and shape its destiny. After revolution, इतना बता दो. After revolution, France became a which state? Nation state. तो मैं second में वही बात बोल रही हूँ, तो बताओ which is true? Both, both one and two, दोनों ही correct हैं. Who headed Vienna Congress in 1815? Without giving option, give answer. Who headed Vienna Congress? Duke Metternich. Next, यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है Austrian Chancellor Duke Metternich, German Chancellor Duke Metternich. हर जगह Duke Metternich है, but confuse करने के लिए आपको ऐसे दिया हुआ है. फिर दिया हुआ है Australian Chancellor Duke Metternich. आप सुन रहे हो, Australian and Austrian दोनों word है. कोई बच्चा ऑस्ट्रेलियन चांसलर करके आ जाए गलती से तो जीरो. ऑस्ट्रेलियन नहीं है, ऑस्ट्रियन है, पता है ना. विच ऑफ द फॉलोइंग सीक्रेट सोसाइटीज वाज फाउंडेड बाय गुस्सफ मेजरी एंड वेयर. नाउ लिसन केयरफुली. यंग इटली इन मर्सेल्स, यंग यूरोप इन बर्ने, यंग यूरोप इन इंग्लैंड,
Young Italy in Rome, only 1 and 2, only 3 and 4, only 2nd and 3rd, only 1 and 4, which is correct? Only 1 and 2, क्योंकि मैंने पहले वाली दोनों ठीक बोली थी, Young Italy in Marseilles, Young Europe in Berne, बाकी तो मैंने सारी गलत बोली थी. Next, when France sneezes, without giving option, give answer, when France sneezes, Europe catches cold, who said? Duke Metternich. Who was proclaimed German emperor after its unification without giving option, give answer. कौन बना था emperor of Germany after its unification? Who became the emperor of whole Germany? William IV or William I? William I. आपको क्यों भूल जाते हैं ये नेम? William, उसका फुल नेम बोलती हूँ, Prussian King William I, क्योंकि वो प्रशिया का रूलर था ना, he was ruler of Prussia. After unification of Germany, became the emperor of होल जर्मनी. पता है ना प्रशियन किंग विलियम, यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे ऑप्शन सुनो. प्रशियन किंग विलियम वन, रशियन किंग विलियम वन, चीफ मिनिस्टर ओटो वन बिस्मार्क, लेनिन. कौन बना था एम्परर ऑफ होल जर्मनी? प्रशियन किंग विलियम. ड्यूरिंग द मिडल ऑफ 19th सेंचुरी इटली वॉज डिवाइडेड इंटू, आप बिना ऑप्शन दिए आंसर दो, इटली वॉज डिवाइडेड इंटू हाउ मेनी स्टेट्स? Very good, seven states. Italy was divided into seven states. Which of the following state was ruled by Italian princely home? Italian born prince under कौन से state थी? Very good, Sardinia, Piedmont. Sardinia, Piedmont. Without options क्या बता रहे हो? Process of unification of Italy was led by, no listen, Sardinia, Piedmont, Vienna, Papal State, Tuscany. बताओ. प्रोसेस ऑफ द यूनिफिकेशन ऑफ इटली वॉज लेड बाय, जैसे मैं बोलू प्रोसेस ऑफ द यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी वॉज लेड बाय प्रशिया, तो इटली का किसके अंडर था? सार्डिनिया पीडमोंट था कि वेनिशिया था? जल्दी बताओ, एक मिनट. हु वॉज काउंट कैवू? ही वॉज चीफ मिनिस्टर ऑफ सार्डिनिया पीडमोंट. तो सार्डिनिया पीडमोंट ही आना है, उस सार्डिनिया पीडमोंट के अंडर यूनिफिकेशन हुई है. विक्टर मैनुअल टू वॉज द रूलर हो सार्डिनिया, तो आप क्यों वेनिशिया बोल रहे हो हार्दिक? प्लीज टेल मी, सार्डिनिया पीडमोंट आना है. एक्ट ऑफ यूनियन बिटवीन इंग्लैंड एंड डैश रिजल्टेड इन द फॉर्मेशन ऑफ यूनाइटेड किंगडम ऑफ ग्रेट ब्रिटेन. नो लिसन, एक्ट ऑफ यूनियन बिटवीन इंग्लैंड एंड डैश, अब मैं बोलूंगी कंट्रीज, आपने एक सिलेक्ट करनी है, विच इज करेक्ट? रशिया. रशिया के साथ एक्ट ऑफ यूनियन साइन हुआ. नेक्स्ट, फ्रांस के साथ हुआ, प्रशिया के साथ हुआ, स्कॉटलैंड के साथ हुआ. यस, स्कॉटलैंड इज करेक्ट. डैश वाज फीमेल एलिगरी विच रिप्रेजेंटेड पीपल्स नेशन इन फ्रांस. फ्रांस की एलिगरी बताओ, ऐसे ही बताओ, जर्मेनिया और मैरियन? मैरियन. द मोस्ट सीरियस सोर्स ऑफ नेशनलिस्ट टेंशन इन यूरोप, हम खुद ये क्वेश्चन करते हैं. वेरी गुड, बल्कन. नेशनलिस्ट टेंशन वाला आप टॉपिक ही करते हो, बल्कन. नेक्स्ट, अ फोर्स विच ब्रॉट अबाउट स्वीपिंग चेंजेस इन पॉलिटिकल एंड मटेरियल वर्ल्ड ऑफ यूरोप इन 19th सेंचुरी. फर्स्ट इज इमर्जेंस ऑफ नेशन स्टेट, सेकेंड. अपने आप पूरे चैप्टर में किसके बारे में पढ़ते हो, क्या बनती जा रही थी, किसका आइडिया स्प्रेड हो रहा था? तो आप ध्यान से सुनना सारी सारी लाइन्स. इमर्जेंस ऑफ नेशन स्टेट, मल्टीनेशनल डायनेस्टिक एम्पायर, टेरिटोरियल स्टेट, एब्सोल्यूट मोनार्की. विच इज द करेक्ट आंसर? इमर्जेंस ऑफ नेशन स्टेट. कंजर्वेटिव्स डिड नॉट बिलीव इन एस्टैब्लिशिंग एंड प्रिजर्विंग, नाउ लिसन केयरफुली, मोनार्की, डेमोक्रेसी. मोनार्की की तो फुल फेवर में थे कंजर्वेटिव्स. मोनार्की, डेमोक्रेसी, ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस की तो वो रिस्पेक्ट करते थे, पता है ना. एंड सोशल हायरार्कीज, बताओ, डेमोक्रेसी, वो बिल्कुल पेपर में नहीं थे डेमोक्रेसी की. नेक्स्ट, हु अमंग द फॉलोइंग वाज डिस्क्राइब्ड एज द मोस्ट डेंजरस एनिमी ऑफ सोशल ऑर्डर बाय ड्यूक मेटरनिच? मेजनी. मेजनी को उसने अपना क्या बोला था? ग्रेटेस्ट एनिमी. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग ट्रीटी रेकोगनाइज ग्रीस एंड, विदाउट ऑप्शन आंसर दो, रेकोगनाइज ग्रीस एज एन इंडिपेंडेंट नेशन. कितनी बार मैं ये करवा चुकी हूँ, विद विच ट्रीटी ग्रीस बिकेम एन इंडिपेंडेंट नेशन? ट्रीटी ऑफ वियना और कॉन्स्टेंटिनोपल.
कॉन्स्टेंटिनोपल, आप भूल क्यों सकते हो? ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल से ग्रीस क्या बना था? नेशन स्टेट। विद ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल ग्रीस बिकेम एन इंडिपेंडेंट नेशन और नेशन स्टेट। नेक्स्ट, हु अमंग अस द फॉलोइंग इटालियन लीडर वाज नीदर अ रेवोल्यूशनरी नॉर अ डेमोक्रेट? नाउ लिसन केयरफुली, मेजनी, गैरिबाल्डी, कैवूर, विक्टर इमैनुअल टू। ध्यान से सुनो, इटाली, हु अमंग अस द फॉलोइंग इटालियन लीडर बोला मैंने, अब लीडर से ही समझना चाहिए आपको। मेजनी लीडर था, गैरिबाल्डी लीडर था, काउंट कैवूर लीडर था। काउंट कैवूर कौन था? वॉज काउंट कैवूर। तो चीफ मिनिस्टर कौन होते हैं? विक्टर इमैनुअल तो रूलर था, वो तो लीडर हो नहीं सकता। तो कौन है लीडर? मेजनी भी लीडर नहीं है, मेजनी रेवोल्यूशनरी था, गैरिबाल्डी एक सोल्जर था। तो हु वाज लीडर आउट ऑफ दीज? काउंट कैवूर एक पॉलिटिशियन ही था ना, ही वाज लीडर ना, ही वाज चीफ मिनिस्टर। तो बिना सोचे एक मिनट में आंसर आना चाहिए था ना आपको। नेक्स्ट, यही चीजें डर लग रही है मेरे को बस। व्हाट डिड द आइडिया ऑफ लॉ पेट्री एंड ली सिटियोन सिग्निफाई इन द फ्रेंच रेवोल्यूशन? ध्यान से सुनना, लॉ पेट्री, ली सिटियोन, मदरलैंड एंड द चिल्ड्रन, सेकेंड फादरलैंड एंड द सिटीजन्स, कम्युनिटी एंड द सिटीजन्स, स्टेट एंड द कम्युनिटी। फादरलैंड एंड द सिटीजन्स। लॉ पेट्री का मीनिंग फादरलैंड, सिटियोन का मीनिंग, तो आंसर क्या हुआ? फादरलैंड एंड। इले द मेजरिंग यूनिट इन जर्मनी वाज यूज्ड टू मेजर, बताना, क्लोथ, लैंड, थ्रेड हाइट। क्लोथ, इले फॉर द मेजरमेंट ऑफ क्लोथ था। मेन फंक्शन ऑफ प्रशियन जोलब्रेन वाज टू, ध्यान से सुनो, इम्पोज कस्टम ड्यूटी ऑन द इम्पोर्टेड गुड्स, एबोलिश टैरिफ बैरियर्स, रिड्यूस कस्टम ड्यूटीज, इंट्रोड्यूस न्यू रूल्स फॉर ट्रेड। बताओ, ध्यान से सुनो, हम कहते हैं कि विद द कमिंग ऑफ ज़ोलब्रेन कस्टम बैरियर्स वर, तो इसमें मैंने क्या बोला? एबॉलिश टैरिफ बैरियर्स, तो वही बात है। क्या आएगा इसमें से? करेक्ट आंसर इज एबॉलिश टैरिफ बैरियर्स। हु अमंग द फॉलोइंग प्रोक्लेम्ड द फर्स्ट किंग ऑफ यूनाइटेड इटली? विदाउट ऑप्शन आंसर दो। Who became the emperor of all Italy? Earlier he was the ruler of Sardinia, Piedmont. Victor Emmanuel II. अगर मैं ऐसे जर्मनी का एम्परर पूछूं तो विलियम वन, विलियम। नेक्स्ट, who played the key role in unifying Germany? बताना किसने रोल प्ले किया था? फ्राइडरिच विलेलम फोर, मेटरनिच, ऑटोवन बिस्मार्क, विक्टर इमैनुअल वन। वेरी गुड, ऑटोवन बिस्मार्क। Who played the main role?